Good morning, students. Today in this class we are going to start a new topic, a new chapter, that is where and how do plants grow. Start. So we are going to study chapter 3, that is where and how do plants grow. In this chapter we are going to study the different areas where the plants grow. Now first of all, how do plants grow? So we know that most of the plant grows from seeds. What are these seeds? The seeds are the baby plant. The seeds are having a baby plant inside it. Here you can see the figure of seeds, and these seeds have a baby plant. How does this baby plant grows? So these baby plants need sunlight, air and water to grow. So we can say a plant need sunlight, air and water to grow. They also need soil from which the root takes nutrients. These seeds takes nutrients from the soil with the help of root. Now let us see how a seed grows into a plant. Here you can see this is a small seed and this is growing larger and becomes a plant. So this seed takes nutrients from the soil and the roots comes out of the seeds and grows in a soil. Now roots comes out of, so the seeds are having two parts. Two parts grows from the seeds, that is one a root and other one is shoot. What are the root? The root which grows in the soil and the shoot which comes out of the soil from the seed and then grows on the stem. So up to this we have studied how do plant grows. Now we are going to study where do plants grow. So plant grows everywhere. Some plants grow on land, some plants grow in water. So one by one we are going to study how and where plants grows. So first of all, the plants in cold places. In cold places, how the plants grows. So some plants such like spruce, fir and pine, they grows in cold places. What are their characteristics, their properties? They are tall, they are conical in shape and they have needle like leaves. Thand jagahon par spruce, fir aur pine grow karte hain. Inki khasiyat ye hai ki they are tall, ye lambe hote hain, they are conical in shapes. Agar inki आकृति पर हम ध्यान दें, इनकी शेप को देखें, तो ये ऊपर से कोनिकल होते हैं और इनकी लीव्स भी जो होती है वो भी निडिल लाइक लीव्स होती हैं. एंड द सेकेंड वन इज प्लांट्स इन वार्म प्लेसेस. व्हाट अबाउट वार्म प्लेसेस? सो सम प्लांट्स सच एज मैंगो, पीपल एंड नीम ग्रो इन वार्म प्लेसेस. दे आर बिग ट्रीज विथ ब्रॉड लीव्स. गर्म जगहों पर जो प्लांट होती है उनके बारे में हम पढ़ रहे हैं. तो कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे मैंगो, पीपल और नीम की पेड़. ये गर्म जगहों पर ग्रो करते हैं. इनकी खासियत है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? दे आर बिग ट्रीज, दे आर वेरी बिग एंड विथ ब्रॉड लीव्स. इनके जो पत्ते होते हैं वो बहुत ही चौड़े होते हैं, ब्रॉड होते हैं. तो दीज आर द फिगर्स ऑफ trees. You can see here, this is a figure of neem tree, the peepal trees, the mango trees. They are having a very big trees and having a very strong roots and stems that we have already studied in our first chapter. Now the third types of area is plant near seas. Jo samudri area hoti hai, समुद्र के किनारे भी कुछ प्लांट्स ग्रो करते हैं. हम कभी बीच पर जाते हैं, समुद्र के तट पर जाते हैं, तो वहाँ पर भी बहुत सारे हमें प्लांट्स
दिखते हैं। तो इनके बारे में हम पढ़ते हैं, सम प्लांट सच एज कोकोनट एंड पाम ग्रोज नियर अ सी। कोकोनट एंड द पाम आर द एग्जाम्पल ऑफ सी प्लांट्स, जो समुद्र के किनारे दिखते हैं वो है कोकोनट प्लांट, पाम प्लांट। देयर कैरेक्टरिस्टिक्स आर दे आर टॉल एंड थीन, ये बहुत लंबे होते हैं, बहुत इनकी हाइट होती है लेकिन काफी पतले होते हैं। नाउ द फोर्थ वन इज प्लांट्स इन डेजर्ट्स। व्हाट आर दिस डेजर्ट्स? डेजर्ट्स आर द एरियाज वेयर ओनली सॉइल्स आर फाउंड, दे आर हैविंग हाई टेम्परेचर्स। सो वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द प्लांट्स इन डेजर्ट्स। तो सम प्लांट्स लाइक कैक्टस ग्रो इन डेजर्ट्स। डेजर्ट्स में कौन से प्लांट ग्रो करते हैं? कैक्टस। इट इज वेरी हॉट एंड ड्राई देयर विथ अ लिटिल वाटर। डेजर्ट की प्रॉपर्टी, ये खासियत क्या है? डेजर्ट हम क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके पास बहुत स्कैंटी ऑफ वाटर होती है, बहुत कम पानी होती है, यहाँ पर बहुत गर्मी होती है और बहुत हर तरफ सूखी होती है। तो कैक्टस इज हैविंग द क्वालिटी टू ग्रो इन द डेजर्ट प्लांट्स बिकॉज इट इज वेरी हॉट एंड ड्राई देयर विथ लिटिल वाटर। प्लांट्स ग्रोइंग इन डेजर्ट्स आर स्मॉलर इन साइज। जो डेजर्ट्स में जो प्लांट्स ग्रो करते हैं उनकी साइज जो है बहुत ही छोटी होती है, छोटे साइज के होते हैं। तो हियर यू कैन सी सम एग्जांपल्स ऑफ द फिगर्स ऑफ डेजर्ट्स। दिस इज द कैक्टस प्लांट व्हिच ग्रोज इन डेजर्ट। दे आर हैविंग वेरी थिक स्टेम्स विथ स्पाइंस। स्पाइंस क्या होते हैं? कांटे। अगर आप, हमारे घरों में भी कैक्टस होती हैं, हम लोग भी घर में अपने छोटे से कैक्टस के प्लांट लगा के रखते हैं, उनको अगर हम देखें तो उनकी जो स्टेम्स होती है ना वो हमें लीफ की तरह दिखते हैं, लेकिन वो एक्चुअली लीफ होता नहीं, वो उसका स्टेम है और उसी स्टेम के अंदर जो है वो पानी भरे होते हैं। तो वो स्टेम बहुत ही थीक होते हैं और उसके ऊपर अगर आप उसे टच करेंगे तो उसमें स्पाइंस होते हैं, कांटे लगे होते हैं एंड दे आर हैविंग थिक स्टेम्स विथ स्पाइंस। नाउ द फिफ्थ वन एंड द लास्ट वन इज प्लांट्स इन वाटर। सम प्लांट्स ऑल्सो ग्रोज इन वाटर। बिफोर दिस वी हैव स्टडीड टाइप्स ऑफ प्लांट विच ग्रोज ऑन लैंड, बट दिस टाइम द प्लांट ग्रोज इन वाटर। सो वॉट अबाउट द वाटर प्लांट? सम प्लांट्स लाइक लोटस दे ग्रो इन वाटर। हम जब भी रिवर्स में जाते हैं, लेक्स में जाते हैं या फिर हमारे अगल बगल कोई वाटर बॉडी होती है तो वहां पर हम देखते हैं कि कमल के फूल खिले रहते हैं, तो वो उसे हम वाटर प्लांट कह सकते हैं। इसकी खासियत क्या है? दे हैव हॉलो स्टेम्स, दे फ्लोट ऑन वाटर। इनकी जो स्टेम्स होती हैं, इनके जो स्टेम्स हैं वो बीच से खोखले होते हैं, तो दे फ्लोट ऑन वाटर। और हॉलो होने के कारण इनकी वजन काफी कम होती है, बहुत ज्यादा ये भारी नहीं होते हैं, इस कारण दे फ्लोट ऑन वाटर। ये हमेशा पानी के ऊपर जो है ये तैरते रहते हैं, हमें दिखती है पानी के ऊपर। दिस इज हेयर यू कैन सी अ लोटस प्लांट विच वी ऑलवेज सी इन आवर वाटर बॉडी इन सराउंडिंग्स।